देखिए दोस्तों, आज 15 दिन का मुर्गी है और मुर्गी है इसमें सर्दी आ गया है। आज हम लोग आपको बताएंगे कि मुर्गी का सर्दी दूर कैसे करें, इसके लिए कौन सा मेडिसिन यूज करें, क्या क्या करना पड़ेगा, उसका मैनेजमेंट कैसा करना पड़ेगा, आज हम आपको बताएंगे। देखिए दोस्तों, मुर्गी में अगर आपका सर्दी आ जाता है तो आपको एक स्प्रे आता है सर्दी भगाने का, वो डेली करना होगा। उसके साथ आप मेडिकल में जाकर सिट्रीजिन और कफ सिरप लेकर आप 3 दिन तक उसको चलाएं, सुबह शाम करके 3 दिन तक उसको चलाएं। आपका धीरे धीरे सर्दी भाग जाएगा और 3 दिन तक आपको स्प्रे करते रहना है। उसके बाद सर्दी जब आपका छूट जाता है तो स्प्रे रुकना नहीं चाहिए। एक दिन बाद एक दिन, जब तक आपका लिफ्टिंग नहीं हो जाए उस वक्त तक आपका स्प्रे चलना चाहिए, ताकि दोबारा सर्दी नहीं आए। अभी ठंडी का मौसम चल रहा है तो आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना होगा मैनेजमेंट का, क्योंकि ठंडी के मौसम में सर्दी आने का ज़्यादा चांस रहता है। इसलिए आप लोगों को जहाँ तक हो सके ठंडा पानी नहीं पिलाना चाहिए, ताज़ा पानी पिलाइए। और वैक्सीन जब लगाइए तो जो रात वाला वैक्सीन होता है वो दिन में ही कर दीजिए, क्योंकि उसमें भी ठंडा का असर रहता है। हम लोग का पोल्ट्री बहुत ही अच्छा था, जब 12 दिन का वैक्सीन किए उस दिन से सर्दी पकड़ लिया। तो सिट्रीजिन और कफ सिरप चलाए, स्प्रे किए, अभी सर्दी भाग गया है। अभी पोल्ट्री में सर्दी नहीं है। आज 15 दिन का पोल्ट्री है और इसका वज़न 700 ग्राम करके है, आप देख सकते हैं। AIB कंपनी का पोल्ट्री है। इसका लिफ्टिंग 33 से 35 दिन में होता है। 33 दिन में 2 किलो 2.25 किलो के आसपास हो जाता है। और अभी दिन है इसलिए दोनों साइड का पर्दा खोल के रखे हैं। अभी मुर्गी बड़ा हो गया इसलिए पर्दा खोल के रखते हैं। मुर्गी जब छोटा रहता है तो पर्दा लगा के रखना पड़ता है, क्योंकि ठंडी का मौसम है। अभी अगर आप पर्दा लगा के रखिएगा तो फार्म में गैस हो जाएगा और जो कुन्नी होता है वो ख़राब हो जाएगा। इसीलिए अभी हम पर्दा खोल के रखे हैं, फिर रात में फिर पर्दा लगा देंगे। देख सकते हैं पोल्ट्री का मैनेजमेंट हम लोग किस तरह से किए हैं। इसमें टोटल 2600 पोल्ट्री है और कल हम स्प्रे और सर्दी का दवाई चलाए थे, फिर आज लगाएंगे। उसके बाद 3 दिन का डोज है उसका ख़त्म हो जाएगा। सर्दी ख़त्म हो गया फिर भी स्प्रे करते रहना होगा। ये देखिए दोस्तों, ये सिट्रीजिन गोली है, इसको हम लोग चलाए थे 30 गोली करके सुबह शाम। और सर्दी का सिरप है, इसको DX, इसको भी चलाने से अगर मुर्गी आपका छिकता है तो इसको लगा सकते हैं आप। उसके साथ डोलो भी लगाइए। डोलो 650 का है, 15 पीस सुबह 15 पीस शाम, 3 दिन का डोज है, चलाइए, आपको सर्दी भाग जाएगा। तीनों चीज़ आपको लगाना होगा, सिट्रीजिन, कफ सिरप और आपको डोलो। सर्दी 3 दिन में भाग जाएगा और रेगुलर स्प्रे करते रहना पड़ेगा। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। किसी भी तरह का जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखिए और वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।